So hi guys, welcome to the channel. It's me Lily, and I got 631 marks in NEET 2023 out of 720. It was my first attempt. So in today's video, we'll be talking about NCERT Exemplar. So पहले जो video बनाया था मैंने, first record किया था सुबह, उसमें I have talked about my journey and about NCERT basically. Okay. So in today's video, we will be talking about NCERT Exemplar. Okay. Now, when I say about NCERT Exemplar, I think these are the most underrated books because these books are very important. Because first of all, these NCERT is a government-based book. Hoti. It means the government hi publish kar rahi hoti hai. And after that, second of all, your NCERT is completely revised. I think according to... So, in this video, we will be talking about NCERT Exemplar. Okay. So when I say about NCERT Exemplar, so I think NCERT Exemplar is a very good resource for those kids who NCERT se stick or NCERT se oriented hi padhai karni, right? Because when I heard NCERT Exemplar ke baare mein suna tha, to I heard it from one YouTuber, I guess. Maine dekha tha ki, he was saying that NCERT Exemplar is important. But until I didn't know that such books bhi exist karti hai. And according to me, these books are the most, underrated one. Because log itna jante nahi books ke baare mein, it itna prefer nahi karte. They are just, doing NCERT and doing some sort of module and doing some sort of other reference book, right? So people don't know that this book even exists, okay? So in this video, we'll be talking about NCERT Exemplar. When I say about NCERT Exemplar, NCERT Exemplar is just like, jaise hamare teen subject hote hai, तीनों के लिए अलग-अलग होती है, okay? And इसमें हमारे पास objective type and subjective type and there are a lot of variety questions जो कि इसी के साथ cover हो जाते हैं. Now coming for why NCERT Exemplar is important, तो like if you are a board student, like you are preparing for your boards, so I think it is the best because इसमें काफी सारे subjective questions हैं जो कि आपके लिए काफी helpful होंगे when writing the answers and I think उसकी काफी ज़्यादा probability होती है कि they could come into your exam. So I think that is important too also. And so I think NCERT Exemplar ki baat karu, it is important for your NEET, for your boards and also for your NCERT revision. So jab aap NCERT revise kar lo, to agar aap se koi bhi cheez miss ho jati hai, to when you are doing the Exemplar, to you are making sure ki agar aapne kuch bhi miss kiya, cause it is human tendency, aap sab kuch to nahi yaad kar sakte pure chapter mein, to agar aap se kuch bhi agar chhoot jata hai, to I think wo NCERT Exemplar ke through aap se revise ho jayega. And इसमें आपके पास एक एक्स्ट्रा एज भी होगा अदर स्टूडेंट्स के कंपेरिजन में कि आपने एनसीईआरटी ओरिएंटेड काफी ज्यादा लाइक यू नो सम सॉर्ट ऑफ यू नो ऑब्जेक्टिव्स एंड देन वी हैव सब्जेक्टिव एंड ऑल दीस थिंग्स आपने कवर कर ली होगी, राइट? सो वी गोना स्टार्ट लाइक कैसे करना है. ओके, सो सबसे पहले मेरे पास तीन एनसीईआरटी एग्जांपल होती है. सबसे पहले आई विल स्टार्ट विद बायो. ओके, so मुझे during my time I didn't bought it for NCERT example, like मैंने नहीं खरीदा था bio के लिए, क्योंकि bio में क्या होता है, मैंने कोई chapter पढ़ा, for example living part ही पढ़ा, तो उसमें से जैसे NCERT example है तो उसमें 15 to 20 objective होंगे और मुझे objective ही solve करने होते हैं, right? तो उन 15 to 20 objective question के लिए I didn't bought the entire book, cause वो मेरे पास PDF format में थी, मेरे पास PDF थी, तो मैं क्या करती थी, कोई भी chapter पढ़ा और उसकी जो PDF थी उसमें से उसके ऑब्जेक्टिव सॉल्व कर लिए और इसी के थ्रू मेरा मैक्सिमम बायो कवर हो जाता था, राइट? बिकॉज मैंने ऑब्जेक्टिव कर लिए हैं. अब सेकंड मुझे उसमें तो सब्जेक्टिव आई डोंट यूज टू डू दैट, मुझे सिर्फ ऑब्जेक्टिव के लिए चाहिए थी एग्जाम्पलर, तो मैंने NCERT पढ़ी. NCERT के पढ़ने के बाद ही आई यूज टू गो टू द ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ऑफ एग्जाम्पलर और आई यूज टू सॉल्व देम, दैट्स इट फॉर बायो. सो इससे क्या होता था कि बायो में जब मैंने कोई चैप्टर पढ़ा था, आई यूज टू आई ऑलवेज टोल्ड यू कि मैं NCERT ही पढ़ती थी, आई डोंट मेक एनी नोट्स, तो नोट्स नहीं बनाए थे. तो जब NCERT पढ़ी, लाइक NCERT को पढ़ा, एक चैप्टर तैयार किया, देन उसके जाके क्वेश्चन कर लिए उसी के जस्ट हैंड टू हैंड उसके बाद में. सो आई यूज़ टू फाइंड कि मैंने ये सारी चीज़ें छोड़ दी थी, काफ़ी टाइम में कुछ चीज़ें मिस कर देती थी, लाइक डायग्राम के नीचे वाली लाइन मिस कर दी या कोई लाइन ही मिस कर दी एंटायर लाइन, सो वो चीज़ भी उससे कवर हो जाती थी. तो इट वॉज़ वेरी हेल्पफुल इन रिवीजन. आफ्टर दैट कमिंग टू द सेकेंड सब्जेक्ट, दैट इज़ केमिस्ट्री. सो केमिस्ट्री के लिए भी आई यूज़ टू डू द सेम, इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक के लिए NCERT पढ़ी, देन गोइंग टू शॉर्ट नोट्स जो बनाए होते थे, शॉर्ट नोट्स पे बेसिकली शॉर्ट नोट्स मैंने ऑर्गेनिक के लिए बनाए थे, इनऑर्गेनिक के लिए आई मीन एनी नोट्स आई वॉज कम्प्लीटली रिलाइंग ऑन NCERT. सो आई यूज टू लाइक स्टडी NCERT,
Then JAQ or NCERT exemplar, say I used to solve objective, I used to solve subjective questions also. Subjective भी की और साथ में long questions भी मैं कर ली थी, just making sure कि मेरा एक तरह से revision हो रहा है, because उसमें जितने भी question होंगे आपको साथ ही NCERT oriented मिलेंगे, और उनमें से एक भी question आपको you won't see कि हाँ ये question तो out of NCERT है, ऐसा कुछ नहीं, सब कुछ NCERT oriented होगा. तो अगर आप उसमें सब कुछ पढ़ रहे हैं तो it would be very helpful. और जैसे कि मैं बात करूँ नीट 2023 की, तो इस बार वी सो कि कितने सारे डिफरेंट तरह के क्वेश्चंस थे, राइट. उसमें असर्शन रीजन था आपका, मैचिंग टाइप के क्वेश्चंस थे, एंड आई थिंक देयर वाज अ वैरायटी ऑफ क्वेश्चन, राइट. सो एनसीईआरटी एग्जांपलर जब हम पढ़ रहे होते हैं तो उसमें हमारे सारे वैरायटी के क्वेश्चन कवर हो जाते हैं, सो इट इज़ हेल्पफुल इन दैट वे ऑल्सो. ओके, सो आपके सब्जेक्टिव कवर हो रहे हैं आपके बोर्ड्स के लिए, आपके ऑब्जेक्टिव कवर हो रहे हैं, आपके वैरायटी ऑफ क्वेश्चन कवर हो रहे हैं, वो भी सब कुछ एनसीईआरटी ओरिएंटेड, यू आर नॉट स्टडिंग एनीथिंग एक्स्ट्रा. ओके, सो आई थिंक दैट इज़ वाई एनसीईआरटी एग्जांपलर इज अ गुड रिसोर्स एंड यू शुड लाइक बाय एंड स्टडी फ्रॉम दैट. आफ्टर दैट फिजिकल के लिए भी आई यूज टू डू द सॉल्व, और सारे ही कर लिए थे, आई यूज टू डू देम ऑल, कि मैंने ऑब्जेक्टिव कर लिए सब्जेक्टिव, देन मैंने बैक में जो मैचिंग वाले होते हैं आई यूज टू डू दैट ऑल्सो, एंड या बैक एक्सरसाइज कर ली, एनसीईआरटी की इंडेक्स कर लिया, एनसीईआरटी एग्जाम जब पूरा सॉल्व कर. नाउ कमिंग फॉर फिजिक्स, तो बात करूँ फिजिक्स की, जब फिजिक्स की एनसीईआरटी एग्जाम्पल की बात आती है तो आई थिंक इट इज़ इंपॉर्टेंट टू, क्योंकि फिजिक्स में हम ज़्यादा एनसीईआरटी को नहीं प्रीफर करते, राइट. वी यूज टू जस्ट रीड एनसीईआरटी फ्रॉम इन अ सुपरफिशियल मैनर, हमने पॉइंट्स टू पॉइंट पढ़ लिया, समरी पढ़ ली, और कुछ भी हमें कोई इंपॉर्टेंट हाईलाइटेड थिंग्स दिखी वो पढ़ ली, एंड देन वी यूज टू थिंक कि हाँ चलो हमारी एनसीईआरटी कवर हो गई. बट व्हेन आई एम सेइंग अबाउट फिजिक्स एनसीईआरटी, भी आपको फिजिक्स एनसीईआरटी अच्छे से आई थिंक यू शुड रीड, अगर आपके पास अभी, क्योंकि अभी तो आप यू हैव टाइम, ओके, यू कैन रीड दैट बाद में. अगर लेट जाके आपको पता चलेगा कि आपको एनसीईआरटी पढ़नी है तो इट वुड बी टू लेट, लाइक जो मेरे साथ हुआ था, बिकॉज मुझे बाद में समझ पाया कि आई शुड रीड फिजिक्स एनसीईआरटी टू एंड इट्स इंपॉर्टेंट. ओके, सो बेसिकली फिजिक्स की एनसीईआरटी को पढ़ लो एक बार. जैसे आपने सबसे पहले आपको क्या करना है, आपके मैं ये जो मेथड बता रही हूँ ये केमिस्ट्री और फिजिक्स दोनों के लिए यू कैन अप्लाई. ओके, सो सबसे पहले आपने कोई भी लेक्चर, आपने किसी भी टीचर का लेक्चर देखा, आपने उसके नोट्स बनाए, देन उसके बाद टीचर के नोट्स बनाए, लेक्चर टीचर मतलब नोट्स बना लिया आपने लेक्चर देखने के बाद, उसके बाद आपको अगर उसमें से कुछ फॉर्मूलाज लिखने तो यू कैन डू दैट, और यू कैन जस्ट डायरेक्टली गो टू एनसीईआरटी, राइट. फर्स्ट अटेंड लेक्चर अटेंड किया, देन उसके बाद नोट्स बनाए, नोट्स बनाने के बाद देन व्हेन यू आर स्टडिंग एनसीईआरटी, लाइक स्टडिंग एनसीईआरटी इज़ नॉट अ डायरेक्ट थिंग, ये बायो के जैसे नहीं होगा, बायो में तो यू कैन रीड एनसीईआरटी बाय योरसेल्फ आल्सो. ओके, बट व्हेन आई से अबाउट केमिस्ट्री में दैट इज़ पॉसिबल टू, इफ़ यू हैव अ लिटिल बिट ऑफ अंडरस्टैंडिंग, राइट, यू कैन जस्ट रीड बाय योरसेल्फ. बट फिजिक्स में इट्स नॉट पॉसिबल, बिकॉज देर आर लॉट ऑफ कॉन्सेप्ट दैट यू हैव टू स्टडी एंड देन दैट यू हैव टू अंडरस्टैंड. ओके, फर्स्ट यू विल अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट, देन यू विल गो टू एनसीईआरटी. तो आपको एनसीईआरटी करनी है थर्ड नंबर पे, लेक्चर के बाद, नोट के बाद, एंड देन यू हैव टू गो टू एनसीईआरटी. एनसीईआरटी पढ़ने के बाद ही आपको एनसीईआरटी एग्जाम्पल करना, ऐसा नहीं कि आपने कोई टीचर से पढ़ा, आपने नोट्स बनाए एंड देन गोइंग टू एनसीईआरटी एग्जाम्पल, दैट वोंट मेक एनी सेंस. ओके, बिकॉज एनसीईआरटी एग्जाम्पल में क्या है कि देर हैव सम डीप, यू नो, डीप क्वेश्चंस फ्रॉम एनसीईआरटी टू. सो अगर आपने वो केवल आपसे वो अटेंड नहीं हुआ तो यू विल गेट डीमोटिवेटेड कि मेरे से नहीं हो रहा है ना, मैंने भी पढ़ाई की थी कैसे नहीं हो रहा. तो पहले एनसीईआरटी फॉर फिजिक्स के लिए भी यू हैव टू गो विद एनसीईआरटी कर लो अच्छे से. एनसीईआरटी करने के बाद देन गो टू एनसीईआरटी एग्जाम दैट टू फाइंड आउट दैट व्हाट आर योर वेटिंग्स, क्या चीज़ें आपसे छूट गई है, क्या चीज़ें आपने कवर नहीं की, राइट. सो जब आप जाओगे तो आपको पता चलेगा कि हाँ चलो ये चीज़ें छूट गई और ये चीज़ें कवर हो जाएगी, एंड प्लस फिजिक्स में आपकी थ्योरी काफ़ी अच्छी हो जाएगी उसकी वजह से, बिकॉज उसमें जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, इवन दो दैट अगर आपको नहीं पता आंसर, स्टिल व्हेन यू आर रीडिंग दैम दे आर जस्ट करेक्टिंग योर थ्योरी पार्ट, आई थिंक, आई गेस. सो दैट इज सो या, तो इससे आपकी थ्योरी अच्छी हो जाएगी, प्लस आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हो रहे हैं इसमें, एंड बोर्ड्स के लिए आपके सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी प्रिपेयर हो जाएंगे. आई सजेस्ट कि आपको सारे क्वेश्चन करने हैं, बट इफ़ यू वांट कि इसमें कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जो काफ़ी तरह के एक्स्ट्रा हैं और आज तक भी वीआईक्यूज में नहीं आया, तो दैट क्वेश्चन यू कैन लीव, उन्हें देने की जरूरत नहीं है. एंड मेक श्योर कि अगर आप एनसीईआरटी एग्जाम्पल कर रहे हैं तो उसे अच्छे से कीजिए, पूरा उसे समझ के कीजिए, बिकॉज दैट इज़ यू नो, यू जस्ट डोंट थिंक लाइक, ऐसा नहीं सोचना आपको कि आप कुछ एक्स्ट्रा पढ़ रहे हैं एनसीईआरटी से आउट ऑफ समथिंग यू आर नॉट स्टडिंग. ओके, जो भी आप पढ़ रहे हैं एनसीईआरटी एग्जाम्पल में वो एनसीईआरटी से ही अटैच है, एनसीईआरटी से ही ओरिएंटेड है, तो अगर आप उसे पढ़ेंगे तो आपके लिए काफ़ी अच्छा होगा, आपका रिविजन हो जाएगा, आपकी बोर्ड्स के लिए प्रिपेयर, एंड यू आर प्रिपेयर फॉर नीट ऑल्सो, एंड गेस वॉट, वी आर ऑल स्टडिंग दैट रिलेटेड टू एनसीईआरटी, सो इट्स लाइक इट इज़ बेस्ट आई थिंक अकॉर्डिंग टू. सो यू शुड लाइक गो फॉर एनसीईआरटी एग्जाम्पल, आई थिंक इट वुड बी अ ग्रेट हेल्प. एंड बाद में आपको ऐसा भी नहीं लगेगा कि आपने कोई चीज़ छोड़ दी, बिकॉज यू आर आपने एनसीईआरटी पढ़ी, एग्जाम्पल पढ़ लिया, तो और पी वाई क्यूज इफ यू डू दैट, दैट इज़ इनफ, ओके, दैट इज़ इनफ फॉर गेटिंग गुड मार्क्स इन नीट अकॉर्डिंग टू मी.
So with that being said, I hope to see you guys in the next video. So that is for today's video. So if you like the video, you can consider liking and subscribing to the channel. And what most importantly, just keep studying, okay? That these all things are extra. I just need you to focus on your studies and keep studying. So see you in the next video. If you like the video, then it would be a great help for me. So yeah, with that being said, I hope to see you in the next video. Bye. Call it spring, like everything is new. The sunburst flowers, call